भाई आपने काफ़ी सारे लोगों से ये सुना होगा कि लोग बोलते हैं कि मेरी बाइक की जो माइलेज है वो काफ़ी कम है, मतलब बाकी लोगों की जो माइलेज आ रही है अगर टेस्टिंग देखते हैं उनकी, तो उससे भी काफ़ी कम मिल रही है भाई। तो इसकी सबसे बड़ी वजह ये हो सकती है कि टाइम पे गियर शिफ्टिंग ना करना। अब ये क्यों बोल रहा हूँ, देखो यहाँ पे इस मीटर में भी आपको दिखा रखा है गियर किस हिसाब से आपको यूज़ करनी चाहिए। तो मोस्टली आप देखोगे लोग फोर्थ गियर लगा के रखते हैं, उसके बाद में जैसे ही बाइक को स्लो करते हैं, जब 30 से नीचे स्पीड आ जाती है बाइक की, तो उस टाइम आपको थर्ड गियर लगा देना चाहिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं 30 से नीचे थर्ड गियर यूज़ होना चाहिए। फोर्थ गियर है वो मिनिमम 30 पे स्टार्ट होता है, तब लगाना चाहिए उसकी पोजीशन। लेकिन लोग क्या करते हैं भाई 30 से नीचे तो भी उसमें एक्सेलेरेटर दबाते हैं, उसकी क्या बाइक तो चलती रहती है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, बट उसमें आपने देखा बाइक थोड़े झटके लेती है या फिर बहुत ज़्यादा इंजन पे दबाव पड़ता है। यही कंडीशन है कि आपकी बाइक है वो माइलेज गिरा देती है, कम माइलेज देने लग जाती है।